ষ্টুডিঅ'ত মই নৱগগৈ আৰু আপোনালোকে চাবলৈ আৰম্ভ কৰিছে অসম লাইভ 24। ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ মুখত বা জিভাত ভগৱান আছে। দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালে মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিছে আৰু ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ে যেনেদৰে এতিয়া বিপৰীত স্থিতি গ্ৰহণ কৰিছে বা সপক্ষে বা সঠিক পথত ৰায় প্ৰদান কৰিছে তাক লৈ এতিয়া মানুহৰ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে বুলি প্ৰশংসাৰে পঞ্চমুখ হোৱা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ প্ৰশংসাত পঞ্চমুখ হৈছে দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱাল। আমি সবিস্তাৰে খবৰটো লৈ অহাৰ চেষ্টা কৰিম। মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ জিভাত ভগৱান আছে। চন্দ্ৰচূড়ৰ জৰিয়তে যেন ভগৱানেহে কথা কৈছে, এতিয়া ভগৱানৰ ওপৰতে সকলো আশা। মানুহৰ মাজলৈ লাহেকৈ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে আৰু এইবাৰ সমগ্ৰ দেশত বিজেপি পৰাস্ত হ'ব বুলি উল্লেখ কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। চণ্ডীগড় মেয়ৰ নিৰ্বাচনত বিজেপি হাৰিলে আৰু ইয়াতকৈ ডাঙৰ নিৰ্বাচনতো বিজেপি পৰাস্ত হ'ব বুলি দাবী কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। আৰু মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল আপৰ পক্ষত আহিল আৰু ফলাফলক লৈ মুখ্য ন্যায়াধীশক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ভগৱানৰ সৈতে তুলনা অৰবিন্দ কেজৰিৱালৰ। পুনৰবাৰ উল্লেখ কৰিছোঁ, মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ জিভাত ভগৱান আছে। চন্দ্ৰচূড়ৰ জৰিয়তে যেন ভগৱানেহে কৈছে, এতিয়া ভগৱানৰ ওপৰতে সকলো আশা আছে বুলি উল্লেখ কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। মানুহৰ মাজলৈ লাহেকৈ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে আৰু এইবাৰ সমগ্ৰ দেশত বিজেপি পৰাস্ত হ'ব। চণ্ডীগড় মেয়ৰ নিৰ্বাচনত বিজেপি হাৰিলে, বিজেপি পৰাস্ত হ'ল আৰু তাৰ পাছত ইয়াতকৈ ডাঙৰ নিৰ্বাচনতো বিজেপি পৰাস্ত হ'ব বুলি দাবী কৰিছে। মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল যিহেতু আপৰ পক্ষত আহিল, চণ্ডীগড় মেয়ৰ নিৰ্বাচন আপৰ পক্ষত অহাৰ পিছতেই মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ধন্যবাদ অৰবিন্দ কেজৰিৱালৰ। আৰু ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ মুখত জিভাত ভগৱান আছে, যেন ভগৱানেহে এই কথা কৈছে বুলি এক প্ৰকাৰে প্ৰশংসা কৰা দেখিবলৈ পোৱা গ'ল অৰবিন্দ কেজৰিৱালৰ। আমি পুনৰবাৰলৈ কৰিছোঁ, মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক লৈ প্ৰশংসা কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে, ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিছে আৰু মানুহৰ বিশ্বাস বৰ্তমান ঘূৰি আহিছে বুলি উল্লেখ কৰিছে। চন্দ্ৰচূড়ৰ জৰিয়তে যেন ভগৱানেহে কথা কৈছে, চন্দ্ৰচূড়ৰ জিভাত ভগৱান আছে, এই কথা উল্লেখ কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। আৰু মেয়ৰ নিৰ্বাচন, চণ্ডীগড় মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল যিহেতু আপৰ পক্ষত আহিল, উচ্চতম ন্যায়ালয়ত চলি আছিল গোচৰ আৰু সেই গোচৰ ৰায় আপৰ পক্ষত অহাৰ পাছতেই এনেদৰে ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক প্ৰশংসা কৰা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। আৰু এই মুহূৰ্তত অৰবিন্দ কেজৰিৱালে ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড় আৰু মেয়ৰ নিৰ্বাচনক লৈ কি কৈছিল, সেই মন্তব্য আছে, আমি এই মুহূৰ্তত সেই মন্তব্যটো শুনোৱাৰ চেষ্টা কৰিম। देश के अंदर जो हालात हैं, इतना ज्यादा अधर्म हो गया, इतना ज्यादा अधर्म हो गया है। खुलेआम एमएलए को खरीदा जा रहा है, खुलेआम सरकारें गिराई जा रही हैं, जितने भ्रष्ट लोग हैं उनको अपनी पार्टी में ये लोग शामिल करके उनको वो सत्ता का सुख भोग रहे हैं। लोगों के लिए स्कूल बनाने वाला मनीष सिसोदिया जेल के अंदर है, लोगों के लिए अस्पताल बनाने वाला सतेंद्र जैन जेल के अंदर है। चारों तरफ हाहाकार है, लोग बहुत दुखी हैं और इन लोगों को पूरा कॉन्फिडेंस है कि 370 सीट लेके आएंगे। वो खुलेआम कह रहे हैं, हम तो 370 सीट ला रहे हैं, इस देश के 140 करोड़ लोगों की हमें जरूरत नहीं है। तुम अपना घर बैठना, तुम्हें वोट डालनी है डालनी, नहीं डालनी मत डालना, तुम्हारी हमारी जरूरत नहीं है, तुम्हारे वोट की हमें जरूरत नहीं है, लोगों के वोट की हमें जरूरत नहीं है। खुलेआम कहा जा रहा है कि 370 सीटें आ रही हैं हमारी। कैसे? कुछ ना कुछ तो हो गया, कुछ ना कुछ तो सेटिंग कर ली है, चाहे ईवीएम में करिए, कहां करिए, पता नहीं, लेकिन वो कह रहे हैं अब इस देश के लोगों की, इस जनतंत्र को जरूरत नहीं है। इतना अधर्म हो गया, भगवान श्री कृष्ण ने तय किया है कि वो सीधे तौर पे हस्तक्षेप करेंगे। तो जो ये पूरा चंडीगढ़ चुनाव हुआ, चंडीगढ़ चुनाव के अंदर ये कोई इत्तफाक नहीं था कि उस दिन कैमरे के अंदर इनकी कुकर्म, इनकी कारस्तानियां, गलत कारस्तानियां कैमरे के अंदर कैप्चर हो गई। उस दिन हमने देखा वीडियो के अंदर सारे चिल्ला रहे हैं, ये कैमरे हटाओ, कैमरे हटाओ, कैमरे नहीं हट पाए उस दिन, सब कुछ कैप्चर हो गया। क्यों? वहां पे भगवान मौजूद थे, भगवान ने कैमरे हटने नहीं दिए, इनकी सारे कुकर्म कैप्चर हो गए। और कल जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये पूरा फैसला सुनाया गया, ऐसा लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की जिह्वा के ऊपर उनके अंदर भगवान मौजूद है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जरिए भगवान बोल रहे हैं। पूरे देश का एक बार विश्वास जागा, जो देश ये समझने लगा था कि बीजेपी को हराया नहीं जा सकता, लोगों को लगने लगा कि बीजेपी भी हार सकती है। चंडीगढ़ मेयर का चुनाव हार सकती है तो बीजेपी बड़ा चुनाव भी हार सकती है। तो
इस वक्त अधर्म इतना ज्यादा हो गया है। मैं देश के लोगों से यही कहना चाहता हूं कि भगवान ये संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं आ गया हूं, मैं आपके साथ हूं, आप अपना कर्म करो, कर्म करने में पीछे मत हटना, आप अपनी आवाज उठाओ, अन्याय के आवाज उठाओ, खिलाफ आवाज उठाओ, आप वोट डालने के लिए जाओ। कुछ लोग इसलिए वोट डालने नहीं जाते, यार ईवीएम में गड़बड़े, मैं वोट डाल के क्या करूंगा, वो सब ठीक हो जाएगी, करेंगे ठीक, भगवान करेंगे ठीक, लेकिन तुम वोट डालने जरूर जाओ, सब लोग वोट डालने जाओ। और कल के उसके वृत्तांत के बाद मैं ये कहना चाहता हूं कि अनिल मसीह जो है उसने जो गड़बड़ की उसकी सजा के लिए तो ऑर्डर हो गए हैं, लेकिन वो तो प्यादा था, उसके जो मास्टरमाइंड हैं, उसके जो मालिक हैं, जिन्होंने आदेश दिया ये सारा जनतंत्र का चीर हरण करने का, जनतंत्र की ऐसी तैसी करने का, सजा उनको मिलनी चाहिए और उनके ऊपर देशद्रोह का मामला चलना चाहिए। जो व्यक्ति इस देश के जनतंत्र के खिलाफ के साथ खिलवाड़ करेगा वो देशद्रोह कर रहा है। अगर आपके एक दो क्वेश्चन, हमारे पार्षदों को फोन आ रहे हैं, हमारे पार्षदों को सीधे से तो अभी भी फोन आ रहे हैं कि भाई कितने लोगे, कितने क्या करोगे, कैसे करोगे। আৰু এনেদৰে দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালে ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়, মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ প্ৰশংসা কৰা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে আৰু ই ভি এমৰ সন্দৰ্ভতো বৃহৎ অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে, মন্তব্য কৰিছে আৰু এইবাৰ দেশৰ জনসাধাৰণে চাই আছে, দেশৰ জনসাধাৰণৰ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে বুলি উল্লেখ কৰিছে আৰু এইবাৰ সৰু সৰু নিৰ্বাচনত যিহেতু বিজেপি পৰাস্ত হৈছে আৰু ডাঙৰ নিৰ্বাচনতো বিজেপি পৰাস্ত হ'ব বুলি উল্লেখ কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। এটা ডাঙৰ খবৰ এই মুহূৰ্তত, মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। চণ্ডীগড় মেয়ৰ নিৰ্বাচনক লৈ যিহেতু যি বিসংগতিৰ সৃষ্টি হৈছিল, যি উত্তপ্ত পৰিৱেশৰ সৃষ্টি হৈছিল আৰু সেই যি গোচৰ বা সেই মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ গোচৰ উচ্চতম ন্যায়ালয়ত কালিৰ দিনটোত যি ফলাফল আহিছিল, ক্ষমা কৰিব, পৰহিৰ দিনটোত যি ফলাফল আহিছিল সেই ফলাফলে আপৰ পক্ষত আছিল আৰু তাৰ পিছতেই ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড় মুখ্য ন্যায়াধীশগৰাকীক প্ৰশংসাৰে উপচাই পেলাইছে এতিয়া দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। অৰবিন্দ কেজৰিৱালে কৈছে ভগৱান যেন আছে, ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ জিভাত যেন ভগৱান আছে, ভগৱান আছে বুলি উল্লেখ কৰিছে আৰু সমান্তৰালকৈ অৰবিন্দ কেজৰিৱালে কৈছে ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ জৰিয়তে দেশবাসীক যেন ভগৱানেহে কৈ আছে, ভগৱানেহে যেন কথা কৈ আছে বা আশ্বাস প্ৰদান কৰিছে এই কথা উল্লেখ কৰিছে আৰু এতিয়া ভগৱানৰ ওপৰতে সকলো আশা, বিজেপিক পৰাস্ত কৰিবৰ বাবে এতিয়া ভগৱানৰ ওপৰতে সকলো আশা বুলি উল্লেখ কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। আৰু সৰু সৰু নিৰ্বাচনত যিহেতু বিজেপি পৰাস্ত হৈছে আৰু ডাঙৰ নিৰ্বাচনতো বিজেপি পৰাস্ত হ'ব বুলি দাবী উত্থাপন কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। এটা ডাঙৰ খবৰ যে মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ জিভাত ভগৱান আছে, ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিছে মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক। আপৰ পক্ষত ফলাফল অহাৰ পাছতেই, ৰায় অহাৰ পাছতেই অৰবিন্দ কেজৰিৱালে প্ৰশংসাৰে উপচাই পেলাইছে এতিয়া ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক। আৰু ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড় এনে এগৰাকী ব্যক্তি যিয়ে সত্যৰ পক্ষত আছে বুলি দাবী কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। আৰু গতিকে মানুহৰ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে, ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিছে ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক আৰু তাৰপিছতে তেখেতে কৈছে এতিয়া মানুহৰ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে, এতিয়া ভগৱানৰ ওপৰতে সকলো আশা। ৰাজনৈতিক প্ৰেক্ষাপটত এটা ডাঙৰ খবৰ জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছোঁ, যিহেতু মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ জিভাত ভগৱান আছে বুলি উল্লেখ কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল আপৰ পক্ষত অহাৰ পাছতেই এই ফলাফলক লৈ এতিয়া মুখ্য ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। ন্যায়াধীশ ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিলে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল আপৰ পক্ষত আহিছিল, চণ্ডীগড়ত মেয়ৰ নিৰ্বাচনক লৈ বিসংগতিৰ সৃষ্টি হৈছিল, চি চি টিভি কেমেৰাত বন্দী হৈছিল এক বিশেষ দৃশ্য আৰু সেই দৃশ্যৰ পিছতেই মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফলক লৈ উত্তপ্ত পৰিৱেশ সৃষ্টি হৈছিল, উচ্চতম ন্যায়ালয়ত গোচৰটো চলি আছিল আৰু সেই উচ্চতম ন্যায়ালয়ে আপৰ পক্ষত ৰায় দিয়ে, অৰ্থাৎ ভুল পন্থা অৱলম্বন কৰিছিল শাসকীয় দলে আৰু সেই যি ৰায় প্ৰদান কৰা হৈছিল সেই ৰায়ৰ পাছতেই দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালে এতিয়া ডি ৱাই চন্দ্ৰচূড়ক ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিছে, অৰ্থাৎ সত্যৰ পক্ষত আছে, ৰাইজৰ পক্ষত আছে, জনসাধাৰণৰ পক্ষত আছে মুখ্য ন্যায়াধীশগৰাকী আৰু এনেদৰে মানুহৰ বিশ্বাস ঘূৰি আহিছে এতিয়া বুলি উল্লেখ কৰিছে। আৰু সৰু সৰু নিৰ্বাচনত যিহেতু বিজেপি পৰাস্ত হৈছে আৰু আগন্তুক দিনত ডাঙৰ ডাঙৰ নিৰ্বাচনতো বিজেপি পৰাস্ত হ'ব বুলি আখ্যা দিছে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে। আৰু মেয়ৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফলক লৈ এনেদৰে এতিয়া অৰবিন্দ কেজৰিৱালে দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱাল
ডিৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ প্ৰশংসাত পঞ্চমুখ হোৱা পৰিলক্ষিত হৈছে। ভগৱানৰ সৈতে তুলনা কৰিলে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে ডিৱাই চন্দ্ৰচূড়ক। আৰু এই মুহূৰ্তত পুনৰবাৰ অৰবিন্দ কেজৰিৱালৰ সেই বিশেষ ভাষ্য, মেয়ৰ নিৰ্বাচন সমান্তৰালকৈ মনীষ সিসোদিয়া, সঞ্জয় সিং আৰু লগতে ডিৱাই চন্দ্ৰচূড়ৰ সন্দৰ্ভত কি কৈছিল, আমি সেই মন্তব্য পুনৰবাৰ শুনাৰ চেষ্টা কৰিম। आज हमारे देश के अंदर जो हालात हैं, इतना ज्यादा अधर्म हो गया, इतना ज्यादा अधर्म हो गया है। खुलेआम एमएलए को खरीदा जा रहा है, खुलेआम सरकारें गिराई जा रही हैं, जितने भ्रष्ट लोग हैं उनको अपनी पार्टी में ये लोग शामिल करके उनको वो सत्ता का सुख भोग रहे हैं। लोगों के लिए स्कूल बनाने वाला मनीष सिसोदिया जेल के अंदर है, लोगों के लिए अस्पताल बनाने वाला सत्येंद्र जैन जेल के अंदर है। चारों तरफ हाहाकार है, लोग बहुत दुखी हैं और इन लोगों को पूरा कॉन्फिडेंस है कि 370 सीट लेके आएंगे। वो खुलेआम कह रहे हैं, हम तो 370 सीट ला रहे हैं, इस देश के 140 करोड़ लोगों की हमें जरूरत नहीं है। तुम अपना घर बैठना, तुम्हें वोट डालनी है डालनी, नहीं डालनी मत डालना, तुम्हारी हमारे जरूरत नहीं है, तुम्हारे वोट की हमें जरूरत नहीं है, लोगों के वोट की हमें जरूरत नहीं है। खुलेआम कहा जा रहा है कि 370 सीटें आ रही हैं हमारी। कैसे, कुछ ना कुछ तो हो गया है, कुछ ना कुछ तो सेटिंग कर ली है, चाहे ईवीएम में करिए, कहां करिए पता नहीं, लेकिन वो कह रहे हैं अब इस देश के लोगों की इस जनतंत्र को जरूरत नहीं है। इतना अधर्म हो गया, भगवान श्री कृष्ण ने तय किया है कि वो सीधे तौर पे हस्तक्षेप करेंगे। तो जो ये पूरा चंडीगढ़ चुनाव हुआ, चंडीगढ़ चुनाव के अंदर ये कोई इत्तफाक नहीं था कि उस दिन कैमरे के अंदर इनकी कुकर्म, इनकी कारस्तानियां, गलत कारस्तानियां कैमरे के अंदर कैप्चर हो गई। उस दिन हमने देखा वीडियो के अंदर सारे चिल्ला रहे हैं ये कैमरे हटाओ, कैमरे हटाओ, कैमरे नहीं हट पाए उस दिन, सब कुछ कैप्चर हो गया। क्यों? वहां पे भगवान मौजूद थे, भगवान ने कैमरे हटने नहीं दिए, इनकी सारे कुकर्म कैप्चर हो गए। और कल जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये पूरा फैसला सुनाया गया, ऐसा लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की जिह्वा के ऊपर उनके अंदर भगवान मौजूद है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जरिए भगवान बोल रहे हैं। पूरे देश का एक बार विश्वास जागा, जो देश ये समझने लगा था कि बीजेपी को हराया नहीं जा सकता, लोगों को लगने लगा कि बीजेपी भी हार सकती है। चंडीगढ़ मेयर का चुनाव हार सकती है तो बीजेपी बड़ा चुनाव भी हार सकती है। तो इस वक्त अधर्म इतना ज्यादा हो गया है, मैं देश के लोगों से यही कहना चाहता हूं कि भगवान ये संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं आ गया हूं, मैं आपके साथ हूं, आप अपना कर्म करो, कर्म करने में पीछे मत हटना, आप अपनी आवाज उठाओ, अन्याय की आवाज उठाओ, खिलाफ आवाज उठाओ, आप वोट डालने के लिए जाओ। कुछ लोग इसलिए वोट डालने नहीं जाते, यार ईवीएम में गड़बड़े, मैं वोट डाल के क्या करूंगा, वो सब ठीक हो जाएगी, करेंगे ठीक, भगवान करेंगे ठीक, लेकिन तुम वोट डालने जरूर जाओ, सब लोग वोट डालने जाओ। और कल के उसके वृत्तांत के बाद मैं ये कहना चाहता हूं कि अनिल मसीह जो है उसने जो गड़बड़ की उसकी सजा के लिए तो ऑर्डर हो गए हैं, लेकिन वो तो प्यादा था, उसके जो मास्टरमाइंड है, उसके जो मालिक हैं, जिन्होंने आदेश दिया ये सारा जनतंत्र का चीर हरण करने का, जनतंत्र की ऐसी तैसी करने का, सजा उनको मिलनी चाहिए और उनके ऊपर देशद्रोह का मामला चलना चाहिए। जो व्यक्ति इस देश के जनतंत्र के खिलाफ के साथ खिलवाड़ करेगा वो देशद्रोह कर रहा है। अगर आपके एक दो क्वेश्चन, हमारे पार्षदों को फोन आ रहे हैं, हमारे पार्षदों को सीधे से तो अभी भी फोन आ रहे हैं कि भाई कितने लोग हैं, कितने क्या करोगे, कैसे करोगे। सर किसान केंद्र सरकार लगातार बातचीत कर रही है, लेकिन किसान कह रहे हैं कि अभी तक सीधी सी है, किसान हमारे अन्नदाता है, किसान सबसे ज्यादा मेहनत करता है, पसीना बहाता है, रात दिन मेहनत करता है, सर्दियों के अंदर, गर्मियों के अंदर, बरसात के अंदर हमारे लिए अन्न उगाता है। उनकी जो भी, वो गरीब है, अमीर तो नहीं है ना किसान, ऐसा तो नहीं कि बड़े बड़े बंगले बना के बैठे हैं किसान, इन लोगों ने तो बड़े बड़े बंगले बना रखे हैं नेताओं ने, किसान की बात क्यों नहीं मानते, किसान की नाजायज किसान की मांग क्या है, किसान कह रहा है मेरी फसल का मेरे को पूरा दाम मिलना चाहिए, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, मिलना चाहिए, उसकी बात क्यों नहीं मानते, किसान को ये क्यों करना पड़ रहा है। आज हमारे देश के अंदर जो हालात हैं, इतना ज्यादा अधर्म हो गया, इतना ज्यादा अधर्म हो गया है, खुलेआम एमएलए को खरीदा जा रहा है, खुलेआम सरकारें गिराई जा रही हैं, जितने भ्रष्ट लोग हैं उनको अपनी पार्टी में ये लोग शामिल करके उनको वो सत्ता का सुख भोग रहे हैं, लोगों के लिए स्कूल बनाने वाला मनीष सिसोदिया जेल के अंदर है, लोगों के लिए अस्पताल बनाने वाला सत्येंद्र जैन जेल के अंदर है, चारों तरफ हाहाकार है, लोग बहुत दुखी हैं,
और इन लोगों को पूरा कॉन्फिडेंस है कि 370 सीट लेके आएंगे। वो खुलेआम कह रहे हैं हम तो 370 सीट ला रहे हैं, इस देश के 140 करोड़ लोगों की हमें जरूरत नहीं है, तुम अपना घर बैठना, तुम्हें वोट डालनी है डालनी, नहीं डालनी मत डालना, तुम्हारी हमारी जरूरत नहीं है, तुम्हारे वोट की हमें जरूरत नहीं है, लोगों के वोट की हमें जरूरत नहीं है। खुलेआम कहा जा रहा है कि 370 सीटें आ रही हैं हमारी। कैसे? कुछ ना कुछ तो हो गया है, कुछ ना कुछ तो सेटिंग कर ली है, चाहे ईवीएम में करिए कहां करिए पता नहीं, लेकिन वो कह रहे हैं अब इस देश के लोगों की इस जनतंत्र को जरूरत नहीं है। इतना अधर्म हो गया, भगवान श्री कृष्ण ने तय किया है कि वो सीधे तौर पर हस्तक्षेप करेंगे। तो जो ये पूरा चंडीगढ़ चुनाव हुआ, चंडीगढ़ चुनाव के अंदर ये कोई इत्तफाक नहीं था कि उस दिन कैमरे के अंदर इनकी कुकर्म, इनकी कारस्तानियां, गलत कारस्तानियां कैमरे के अंदर कैप्चर हो गई। उस दिन हमने देखा वीडियो के अंदर सारे चिल्ला रहे हैं ये कैमरे हटाओ कैमरे हटाओ, कैमरे नहीं हट पाए उस दिन, सब कुछ कैप्चर हो गया। क्यों? वहां पे भगवान मौजूद थे, भगवान ने कैमरे हटने नहीं दिए, इनकी सारे कुकर्म कैप्चर हो गए। और कल जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये पूरा फैसला सुनाया गया, ऐसा लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की जिह्वा के ऊपर उनके अंदर भगवान मौजूद है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जरिए भगवान बोल रहे हैं। पूरे देश का एक बार विश्वास जागा, जो देश ये समझने लगा था कि बीजेपी को हराया नहीं जा सकता, लोगों को लगने लगा कि बीजेपी भी हार सकती है। चंडीगढ़ मेयर का चुनाव हार सकती है तो बीजेपी बड़ा चुनाव भी हार सकती है। तो इस वक्त अधर्म इतना ज्यादा हो गया है, मैं देश के लोगों से यही कहना चाहता हूं कि भगवान ये संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं आ गया हूं, मैं आपके साथ हूं, आप अपना कर्म करो, कर्म करने में पीछे मत हटना, आप अपनी आवाज उठाओ, अन्याय के आवाज उठाओ, खिलाफ आवाज उठाओ, आप वोट डालने के लिए जाओ। कुछ लोग इसलिए वोट डालने नहीं जाते, यार ईवीएम में गड़बड़ है, मैं वोट डाल के क्या करूंगा, वो सब ठीक हो जाएगी, करेंगे ठीक, भगवान करेंगे ठीक, लेकिन तुम वोट डालने जरूर जाओ, सब लोग वोट डालने जाओ। और कल के उसके वृत्तांत के बाद मैं ये कहना चाहता हूं कि अनिल मसीह जो है उसने जो गड़बड़ की उसकी सजा के लिए तो ऑर्डर हो गए हैं, लेकिन वो तो प्यादा था, उसके जो मास्टरमाइंड हैं, उसके जो मालिक हैं, जिन्होंने आदेश दिया ये सारा जनतंत्र का चीर हरण करने का, जनतंत्र की ऐसी तैसी करने का, सजा उनको मिलनी चाहिए और उनके ऊपर देशद्रोह का मामला चलना चाहिए। जो व्यक्ति इस देश के जनतंत्र के खिलाफ के साथ खिलवाड़ करेगा वो देशद्रोह कर रहा है। अगर आपके एक दो क्वेश्चन सामने आ रहा है, हमारे पार्षदों को फोन आ रहे हैं, हमारे पार्षदों को सीधे से तो अभी भी फोन आ रहे हैं कि भाई कितने लोगे, कितने क्या करोगे, कैसे करोगे। सर किसान केंद्र सरकार लगातार बातचीत कर रही है, लेकिन किसान कह रहे हैं कि अभी तक सीधी सी है, किसान हमारे अन्नदाता है, किसान सबसे ज्यादा मेहनत करता है, पसीना बहाता है, रात दिन मेहनत करता है, सर्दियों के अंदर, गर्मियों के अंदर, बरसात के अंदर हमारे लिए अन्न उगाता है। उनकी जो भी, वो गरीब है, अमीर तो नहीं है ना किसान, ऐसा तो नहीं कि बड़े बड़े बंगले बना के बैठे हैं किसान, इन लोगों ने तो बड़े बड़े बंगले बना रखे हैं नेताओं ने, किसान की बात क्यों नहीं मानते, किसान की नाजायज किसान की मांग क्या है, किसान कह रहा है मेरी फसल का मेरे को पूरा दाम मिलना चाहिए, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, मिलना चाहिए, उसकी बात क्यों नहीं मानते, किसान को ये क्यों करना पड़ रहा है,